So, a lot of students are asking me, sir, how can we prepare? We are absolute beginners. Strategy to crack UPSC, we are absolute beginners. So many questions are asked from me regarding this. So that's why I thought that if you are a beginner, doesn't matter how, beginner does not mean by age. Beginner basically means that if you have given less than 2-3 months in preparation for UPSC, you are a beginner. All right. So if you have given less than 2 months for UPSC preparation, you are a beginner. Is it clear? So you have matlab basic knowledge about UPSC. Or if you have given 0 month also, let's say this is the first time you are hearing about the word UPSC, you don't know the full form of UPSC, kuch bhi nahi pata hoga aapko. So that is also you are beginner. Okay. So please remember this and let us get started. Okay. So is everyone here? Can you see me? Can you hear me? Can you reply why? If you can see me, if you can hear me. You just reply with why fast so that I know that everyone is here. And you can get started in like 30 seconds more. All right, guys. I hope you can see me, you can hear me. Okay. So let us say if a question is asked from you that what is blood and its composition. So ऐसा क्वेश्चन पूछा है मान लो. कैन यू हियर मी? Is everyone with me right now? So blood and its composition, it's a fairly straightforward, it's a very simple question, right? That it is a connective tissue which helps in various things, transportation of gases and so on and so forth, transportation of nutrition, etc. Let us say another question is asked that blood is the life flow. Without blood, the life is not possible. Lot of even insects, lot of fishes, everyone shares this connecting link with blood. All right. So there are pure English courses also. So you can enroll in those also. There are a lot of such courses. So what is blood, its composition? So throw some light on this liquid fluid of life and what it is made up of. So do you understand the difference between the two questions? So first question you will encounter in university level examinations. All right. So university, let's say simple class 12th examination, board level examination. Another is called as just being a smart person where some application is required of your brain. All right. So is it clear? So these are the things which you need to understand. Is it absolutely clear? So bas aap ye yaad rakh lena and there is a fundamental difference between these exams of what you have given and what is expected out of you. So that fundamental difference should never go away. So as a beginner, please understand that it is very, very important for you to focus on what is needed or is not needed. So let us get started with our strategy to crack UPSC CSE for absolute beginners. So the number one thing which I would suggest is can you please stop spamming? So otherwise I would have to block people. So don't spam. All right, you can ask your questions later on. So if you want to join Unacademy Plus, I'm taking courses. You can use my name as a code, Roman Seni, and we will just cover it later on. So anyway, so the first thing which is first is that syllabus, previous year question papers, current affairs, newspaper, NCERT, selecting an optional other recommended books, how to make notes, right? So these are the things which are required from the perspective of a UPSC. That is what UPSC is expecting you to tell them. All right. So if I was a beginner, so the number one mistake which I did was that I thought that books are very, very important, right? Is it clear? So this is the biggest mistake which people think that books are really, really important. जब मैं छोटा बच्चा था तो एक statement बोला जाता था कि मिट्टी बहुत important होती है, right? किसान सारा फसल वहाँ उगाता है, सारा फूड वहाँ से आता है,
जिस जहाँ की मिट्टी है, मतलब इट्स रेफरेंस टू पेट्रियोटिज्म आल्सो, राइट, देश की मिट्टी एंड ऑल, तो इट्स अ रेफरेंस टू पेट्रियोटिज्म आल्सो. बट डू यू नो दैट एक्चुअली प्लांट्स डोंट नीड सॉइल टू ग्रो, ऑलराइट? दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट एनालॉजी ऑफ योर लाइफ व्हिच आई विल बी गिविंग राइट नाउ. प्लांट्स डोंट नीड सॉइल टू ग्रो, ऑलराइट? सो अनलाइक द पॉपुलर बिलीफ दैट विदाउट सॉइल प्लांट्स कैन नॉट ग्रो, विदाउट बुक्स एग्जाम्स कैन नॉट बी क्रैक्ड, बट प्लांट्स नीड बेसिक ऑक्सीजन, प्लांट्स नीड बेसिक वाटर, प्लांट्स नीड बेसिक न्यूट्रिशन, दैट्स इट, ऑल राइट? सो इफ यू कंप्लीटली रिप्लेस सॉइल, कैन प्लांट्स स्टिल ग्रो? इफ यू कंप्लीटली रिप्लेस सॉइल, यू नेवर यूज द सॉइल एवर अगेन. सो बुक्स आर लाइक सॉइल, इज इट क्लियर? नो वन विल टेल यू, इतनी क्लैरिटी के साथ कोई बता नहीं सकता, ठीक है? सो बुक्स आर लाइक सॉइल, ऑल राइट? सो देर इज लॉट ऑफ इम्पॉर्टेंट थिंग्स इन साइड बुक्स, ओके? लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट, की वर्ड्स, फ्रेजेज, ये सब होते हैं, बट सॉइल में भी तो होते हैं, राइट? सो टिल लाइक 50 ईयर्स अगो, नो वन इवन थॉट दैट प्लांट्स विल एवर ग्रो आउटसाइड द सॉइल, राइट? इज इट एब्सोल्यूटली क्लियर? सो नाउ इन लास्ट 50 ईयर्स वी रियलाइज, हैंग ऑन, सॉइल इज नॉट एन असेंशियल. सो यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट दिस टर्म कॉल्ड एज हाइड्रोपोनिक्स, राइट? वेयर देर इज एब्सोल्यूट एलिमिनेशन ऑफ सॉइल, राइट? सो देन पीपल थॉट दैट वाटर as a base is very very important for the growth of the plants, right? So that was the perception which was developed. And then even water, people realize that you don't need to do, okay, you don't need anything at all. So you can even have what is called as aeroponics, where you just have water obviously in the form of moisture, but the plants can still grow up. समझ रहे हो? इससे बड़ी बात आपको कभी किसी ने बताई नहीं होगी. That you don't need soil, you don't even need water as a base. All right, you can just have aeroponics and the plants will grow. So this is something which is very very close to my heart, that books are very very important. Yes, I agree with you, but it was 30 years ago. बुक्स में क्या होता है? टॉपिक्स होते हैं, राइट? टॉपिक्स में क्या होता है? कीवर्ड्स होते हैं, फ्रेजेस होते हैं, कुछ कंटेंट होता है, कुछ फैक्ट्स होता है, कुछ कॉन्सेप्ट्स होता है, बट बहुत ज्यादा कचरा भी होता है, राइट? जस्ट लाइक सॉइल हैज न्यूट्रिशन, सॉइल हैज वाटर, सॉइल हैज ऑक्सीजन, बट देर आर अदर यूजलेस स्टफ ऑल्सो. ऑब्वियसली नेचर में किसी को यूपीएससी एग्जाम क्रैक नहीं करना, तो इट इज बेटर दैट एवरी वन ग्रोज इन सॉइल. बट हेयर इफ लेट्स से हाइड्रोपोनिक्स इज ऑलवेज बेटर देन सॉइल. डू यू अंडरस्टैंड? आप पॉइंट समझ रहे हो? सो हाइड्रोपोनिक्स कैन ग्रो प्लांट्स लाइक एनी थिंग, ऑल राइट? इट कैन ग्रो प्लांट्स वेरी वेरी फास्ट. कॉमर्शियली एक्सप्लॉयटेड प्लांट्स कैन ग्रो इन हाइड्रोपोनिक्स एट 2-3x स्पीड, वेरी मच फास्ट. तो आई होप यू अंडरस्टूड द एनोलॉजी. So I've given you 5-10 minutes, but I hope आपको समझ में आया होगा कि क्या बोलना चाहता हूँ. If you understood, give me a thumbs up. इन लोगों को समझ में आया कि मैं इतनी देर से क्या बोल रहा हूँ, कि जस्ट लाइक सॉइल इज नॉट एन असेंशियल कंडीशन फॉर प्लांट्स टू ग्रो, सिमिलरली बुक्स आर नॉट वेरी वेरी असेंशियल फॉर यू टू क्रैक द एग्जाम. डू यू वॉन्ट मी टू गिव अनदर एनोलॉजी? फॉर एग्जाम्पल, पीपल से एनसीईआरटीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? राइट? NCERTs are very very important. Without NCERTs, you will not be able to crack UPSC, and I agree to certain extent. NCERTs are really really important. But do you? It's like saying, are carbohydrates important? Answer is yes. Are protein important? Answer is yes. Are fats important? Answer is yes. But is roti important? Okay. Is chawal important? Do you understand the difference between that? So yes, carbohydrates, proteins, and fats are important, but roti and chawal are not important. Okay. You cannot eat roti and chawal in your entire life, yet you will be very very healthy. Is it absolutely clear? Similarly, if you want to study NCERTs, it's not necessary to go to NCERTs and basically go for through them. Let us say if you are enrolled in my science and tech course in plus, I'm pretty sure many of you are enrolled in my science and technology course in plus. So once you have gone through that course, you never have to study your 6th to 12th class science NCERT, right? जो भी उसमें एनरोल्ड है, सो दे विल से दैट यू डोंट हैव टू स्टडी 6th to 12th क्लास साइंस एनसीईआरटी, बिकॉज इट डजेंट मैटर वेयर यू स्टडी एनसीईआरटी फ्रॉम, वेदर यू वॉच वीडियोज और वेदर यू वॉच ऑडियो, इट डजेंट मैटर. समझ में आ रहा है सर? इसमें फर्क नहीं पड़ता कि कहाँ से है कहाँ से नहीं है. वॉट मैटर्स इज दैट जो उसका इम्पॉर्टेंट स्टफ है वो आपको कोई पढ़ा रहा है कि नहीं, ठीक है? सो आई हैव टेकन 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑल्सो. आई विल बी लॉन्चिंग अनदर कोर्स वेरी सून. So if you want to enroll on Unacademy Plus, you can just use Roman Seni as a code to get 10% off for 1 year. And similarly, you will also get 10% off for 2 years. And all my courses, all the top educators, entire test series. So anyone preparing for 2021 or 2020 or 2022 or even Plus, so you are more than welcome to join.
Right. So the number one thing, the first thing first for a beginner is that stop reading anything else. Just go through the syllabus. All right. Just realize that there are something called as previous education papers. You'll have to cover current affairs, NCERT. Optionally, you have to select. There are some other recommended books which will cover notes making. But it is not very, very important. Even if you are preparing for 2026, 2025, you can start if you want to start. It's up to you. And we can give like 1 hour a day every day. So you will have a huge competitive advantage. Okay. Samajh mein aa raha hai, sir? But before you actually start UPSC preparation, I would give one suggestion that I've always talked about this also. So क्या करो, एक पीस ऑफ पेपर लो. कैन यू सी दिस पीस ऑफ अ पेपर जो आपको स्लाइड दिखाई दे रही है? एक्चुअली इट इज अ पीस ऑफ पेपर, राइट? मतलब टेक्निकली इट्स अ फोटो ऑफ अ पेपर, राइट? सो ऐसा पेपर लेके उस पर लिखो एम, राइट? तो उसमें लिखो टू बी एन आईएएस ऑफिसर, राइट, बाय मैक्सिमम 2023. ऑल राइट, दिस शुड बी योर एम. आई विल गिव 3 to 4 अटेम्प्ट्स. ऑल राइट, देन लिखो वाई. ओके, लेट्स से टू सर्व द नेशन. ऑल राइट, टू प्रूव माई सेल्फ. ऑल राइट, फॉर पेरेंट्स और सिग्निफिकेंट अदर और वाइफ और वॉट एवर. ऑल राइट, समझ में आ रहा है? टू लेट्स से इम्प्रूव द लाइफ ऑफ पीपल, रिड्यूस पॉवर्टी, वॉट एवर माइट बी द केस. ऑल राइट, सो आई वुड हैव डिड एग्जैक्टली लाइक दिस. अगर मेरे पास होता तो मैं एक पेपर रखता उसको. सो दिस इज द फर्स्ट थिंग आई वॉन्टेड टू डू टूडे. आज की आज, अभी की अभी, एक पेपर पे ये सब लिख लो. वॉट इज योर एम? टू बी एन आईएएस ऑफिसर बाय 2023, और आईएफएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर. ओके, सो आई होप ये समझ पा रहे होगे आप. तो सबसे पहले छोड़ करके आपके इतने इंपॉर्टेंट काम है, लोग बोलते हैं इसके लिए भी टाइम नहीं मिलता, राइट? लॉट ऑफ स्टूडेंट्स से, सर इसके लिए तो टाइम ही नहीं है हमारे पास, हम पढ़ने में बिजी हैं. मैं बोला है, कुछ भी चलता है यहाँ. मतलब हाउ मच टाइम विल इट टेक? सो इट विल हार्डली टेक यू लाइक अ फ्यू मिनट्स, राइट? सो इसको एक लेकर के, उसकी फोटो लेकर के, अपने फोन का वॉलपेपर, अपने लैपटॉप का वॉलपेपर, टैबलेट का वॉलपेपर, सबका चेंज कर देना, ठीक है? आई एम टेलिंग यू दिस विल वर्क, ट्रस्ट मी. ओके, हैव फेथ इन मी. इसके फोटो लेकर के अपनी हैंड राइटिंग में लिखना, किसी और से मत लिखवाना. और फिर उसके बाद उसका वॉलपेपर चेंज कर देना और उसको प्रिंट निकाल करके हर जगह चिपका देना. ऑल राइट, अपने वॉशरूम में, जहाँ सुबह उठते हो, जहाँ पढ़ते हो. इफ यू कैन डू दैट, इट विल डेफिनेटली इंक्रीज योर चांसेस ऑफ क्रैकिंग द एग्जाम. ऑल राइट, समझ पा रहे हो आप लोग? जस्ट दिस सिंपल थिंग. ये कोई नहीं बताएगा आपको, सब बोलने लग जाएंगे एनसीईआरटी पढ़ लो, ये पढ़ लो, फलाना पढ़ लो, हिंदू पढ़ लो, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है. बट जस्ट डू दिस. ऑल राइट, सो नेक्स्ट टाइम व्हेन यू फील लेजी, व्हेन यू फील लेथार्जिक, जस्ट गो थ्रू इट दैट व्हाई डू यू वांट टू डू दिस. ऑल राइट, व्हाई डू यू वांट टू डू दिस? इफ यू आर अ बिगिनर देन डू दिस फर्स्ट. ऑल राइट, सो जस्ट राइट अ नोट विद योर एम दैट आई वांट टू बिकम एन आईएएस ऑफिसर बाय 2023. व्हाई डू यू वांट टू डू इट? टू सर्व द नेशन, टू प्रूव माई सेल्फ, वॉट एवर. ऑल राइट, सो या डू डेफिनेटली गो थ्रू इट. नाउ वंस यू आर डन विद दैट ऑल्सो, दिस इज द सेकेंड पॉइंट विच यू हैव टू रिमेंबर. प्लीज रियलाइज दैट इट कैन टेक एनी वेयर बिटवीन 3 to 5 years. इज इट क्लियर? सो फर्स्ट थिंग इज गो थ्रू द एम, एंड सेकेंड पॉइंट इज प्लीज रियलाइज दैट इट कैन टेक एनी वेयर बिटवीन 3 to 5 years, ठीक है? बिकॉज इफ यू आर नॉट प्रिपेयरिंग फॉर एटलीस्ट 3 to 5 years, यू विल नॉट बी एबल टू क्रैक दिस एग्जाम. ये कितने लोगों को समझ में आया? हो सकता है पहले अटेम्प्ट में क्रैक हो जाए, हो सकता है सेकेंड अटेम्प्ट में हो जाए, बट यू शुड एटलीस्ट प्रिपेयर फॉर 3 to 5 years इफ यू वॉन्ट टू डू इट. बिकॉज इनिशियल 1 to 2 years के बाद तो आप अटेम्प्ट दोगे, एटलीस्ट 3 to 5 attempts भी देना है उसमें. ऑल राइट, सो एटलीस्ट 3 to 5 attempts भी आपको देना है. एटलीस्ट बोल रहा हूँ, 3 attempts के बिना तो मत देना. अगर किसी को लग रहा है कि 1 या 2 attempt देके वो चले जाएंगे, सो दैट इज अ वेरी वेरी बैड अप्रोच. इज इट क्लियर? डोंट डू दैट एवर. सो पहला पॉइंट है, यू हैव टू हैव अ चिट विद द एम दैट यू वॉन्ट टू बिकम एन आईएएस ऑफिसर. एंड सेकेंड थिंग इज 3 to 5 years, यू हैव टू गिव 3 to 5 attempts. ऑल राइट, देन थर्ड थिंग, यू हैव टू कन्विंस योर सेल्फ दैट बुक्स आर नॉट सैक्रोसेंक्ट. इज इट एब्सोल्यूटली क्लियर? बुक्स आर नॉट सैक्रोसेंक्ट राइट नाउ. यू आर अबाउट टू स्टार्ट 2020. ऑल राइट,
डू यू यूज द सेम फोन विच यू वर यूजिंग 10 ईयर्स अगो? जो आपने 2008 या 2009 में जो फोन लिया था वो अभी यूज करते हो आप? डू यू यूज SMS? डू यू यूज द सेम वेबसाइट्स विच यू यूज टू यूज 10 ईयर्स अगो? डू यू यूज द सेम एंटरटेनमेंट मोड? सो आंसर इज मोस्ट ऑफ द थिंग्स विल चेंज, राइट? बट दिस बिलीव दैट बुक्स आर वेरी सैक्रोसैंक्ट. लेट्स से देयर आर, व्हाट आर द स्टूपिड मिथ्स विच वी हैव कि सुबह 4 बजे उठ के पढ़ने से अच्छी पढ़ाई होती है, राइट? दिस 4 AM बुल सुना होगा आपने, राइट? एब्सोल्यूट नॉनसेंस कि सुबह 4 बजे उठ के अच्छी पढ़ाई होती है. बेटा किताब तो विद्या होती है, किताब के अंदर ये होता है, किताब के अंदर आत्मा होती है, किताब के अंदर भगवान होता है, बिना किताब पढ़े किसी का सिलेक्शन नहीं होता. सुना होगा ना, कभी किसी ने किसी वीडियो के लिए बोला ऐसे कि ये वीडियो में तो विद्या है, इस वीडियो की पूजा करनी चाहिए, तिलक लग रहा है वीडियो पे आपके लैपटॉप पे, ये सब तो नहीं होता, ठीक है? जैसे ये दो नॉनसेंस हैं, ऑलराइट. तीसरा नॉनसेंस कि बेटा तपस्या है, ये तपस्या है, ये जंगल में जाके जैसे ऋषि मुनि तपस्या करते थे, तो उसमें 16 16 घंटे आपको तपस्या करनी है, कट ऑफ फ्रॉम एवरीवन, थ्रो अवे योर मोबाइल फोन, डिसेबल योर फेसबुक अकाउंट, डिसेबल योर इंस्टाग्राम, बस 2 3 साल तपस्या कर लो फिर लाइफ सेट है. बचपन से यही बोल रहे हैं, राइट? 10th में भी यही बोला था कि बोर्ड का एग्जाम पढ़ लो 1 साल फिर लाइफ सेट है. फिर बोला 12th में एक बार IIT या फिर प्री मेडिकल क्रैक कर लो फिर सेट है लाइफ. फिर बोला एक बार कॉलेज में अच्छे पास ले आओ फिर लाइफ सेट है. फिर बोला UPSC अच्छे से क्रैक कर लो एक बार, 2 3 साल तपस्या कर लो फिर लाइफ सेट है, ठीक है? मतलब आप पॉइंट समझ रहे हो ना. सो दिस इज एब्सोल्यूट नॉनसेंस, ऑलराइट. जब तक तुम कब्र में नहीं जाओगे, जब तक वहां जाके सेट नहीं होगे, तब तक लाइफ सेट नहीं है, ऑलराइट? सो जस्ट रिमेम्बर दैट. सो देर इज नो तपस्या और एनी थिंग एट ऑल लाइक दिस, ऑल राइट. दिस इज द एब्सोल्यूट नॉन सेंस स्टेटमेंट. आस्क दी पर्सन कि आपने कभी जिंदगी में 16 घंटे पढ़ाई करी अपनी लाइफ में, ठीक है? उनकी आंखों में आके डाल के, चाहे आपके मम्मी हो, चाहे पापा हो, चाहे कोई भी हो, उनसे पूछना कभी किया है लाइफ में कुछ भी किया है 16 घंटे सोने के अलावा, ठीक है? सो आंसर इज एब्सोल्यूटली नो, नो वन कैन डू इट. इट्स वेरी डिफिकल्ट टू स्टडी फॉर 16 आवर्स अ डे नॉन स्टॉप, ऑल राइट. सो दीज आर ऑल नॉन सेंस, ठीक है? अपने दिमाग से जो गंदगी है निकाल दो, ठीक है? फिर कुछ लोगों को लगता है कि विदाउट आंसर राइटिंग प्रैक्टिस वी जस्ट हैव टू मेमोराइज द कंटेंट. एग्जाम हॉल में जाके पहली बार आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, ऐसे भी एस्पिरेंट्स होते हैं ना. देर आर लॉट ऑफ एस्पिरेंट्स हु गो टू द एग्जाम हॉल एंड दे आर डूइंग द आंसर राइटिंग प्रैक्टिस फॉर द फर्स्ट टाइम इन द एग्जाम हॉल, राइट? लॉट ऑफ माई फ्रेंड्स आर लाइक दैट. सो पहला अटेम्प्ट है, बर्बाद करना है उसको. देन हैविंग दिस मिथ दैट either if you do current affairs well or you do static portion well you will crack the exam, answer is no, all right. If you just do static portion well or if you just do current affairs well you are bound to fail, is it clear? So you have to do both well, all right. Then they say that you have to be brilliant in all the GS subjects. Have you heard about this, brilliant in all GS subjects? This is also absolute nonsense statement, all right. You can never be, you have to be just above average in all the subjects, is it clear? Don't let any subject be your weakness, just be above average in all the subjects and you are done with the exam. So can you remember this? There are so many nonsense which floats around कि ये कर लो तो ये हो जाएगा, वो कर लो एग्जाम क्रैक हो जाएगा एंड ऑल दैट, बट आई रियली वॉन्ट यू टू नेवर लाइक डू दिस, ठीक है? सो इसको कभी करना मत है, यूजलेस है, इट्स एब्सोल्यूट टाइम वेस्ट, ऑल राइट. सो इट्स अ हम्बल सजेशन दैट डोंट इंडल्ज इन दिस, इट्स नॉट अ तपस्या. If you study for 8 to 10 hours a day, 8 to 9 hours a day, it is more than sufficient. All right. So don't be like focused on studying for 16 hours a day. No one can do that. It's very, very difficult to do it. So, and also you don't have to be brilliant in all the subjects. It is impossible. All right. So please remember this. Okay. फिर 16 घंटे पढ़ के क्या करोगे आप? All right. इट्स लाइक कि लेट अस से टू लूज वेट यू हैव टू रन 50 किलोमीटर्स इन अ लेट से 10 डेज, समझ रहे हो? लेट अस से यू हैव टू रन 50 किलोमीटर्स इन 10 डेज, 5 किलोमीटर अ डे, ओके? एंड यू कैन इजीली रन दिस इन लेट से 30 to 50 मिनट्स, राइट? मोस्ट ऑफ द पीपल कैन इजीली डू इट इन 30 to 50 मिनट्स. सो यू हैव टू डू 30 to 50 मिनट्स एवरी डे, ऑल राइट. यू कांट रन फॉर लेट से 10 आवर्स इन वन डे और 5 आवर्स इन वन डे एंड कम्प्लीट इट, ओके? आपकी टांगे टूट जाएंगी, ऑल राइट. Then you will not be able to get up from bed for next 3 days. All right. So just like you have physical limitations in your body, unless you are a marathon runner, similarly you also have mental limitation in your body. All right. ये समझ में आ रहा है? So please remember this fact that
आपने कभी जिंदगी में पढ़ाई करी है 16 घंटे लगातार 10 दिन? किसी ने करी है लगातार 10 दिन नॉन स्टॉप फोकस के साथ 10 घंटे 10 दिन 16 घंटे? तो यहाँ पे जब किसी ने नहीं करी और मैंने नहीं करी आज तक, तो फिर आप क्यों परेशान होते हो? वाई आर यू बॉदर्ड? यू विल गेट सो बैड बर्न आउट, सो बैड बर्न आउट कि वहां पे बर्न ऑल लगाना पड़ जाएगा, इतना भयंकर बर्न आउट हो जाएगा। ठीक है, सो एनीवे, सो अब डोंट स्टार्ट सेइंग इलॉन मस्क, नरेंद्र मोदी, डोंट गिव लाइक एब्सर्ड एग्जाम्पल्स। ऑल राइट, आप यहाँ यूपीएससी का एग्जाम क्रैक कर रहे हो, देश के प्रधानमंत्री नहीं हो आप यहाँ पे। ठीक है, तो एनीवे, सो सिलेबस, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, करंट अफेयर्स, न्यूज़पेपर, एनसीईआरटी, सेलेक्टिंग एन ऑप्शनल, अदर रिकमेंडेड बुक्स। इफ यू आर लाइक इलॉन मस्क, स्वामी विवेकानंद और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, यू शुड नॉट बी सिटिंग इन दिस क्लास। ऑल राइट, डू समथिंग बेटर विद योर लाइफ। ऑल राइट, एंड नोट्स मेकिंग, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, सी देयर इज अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन 12 to 13 आवर्स अ डे एंड 16 आवर्स अ डे। ये समझ में आ रहा है? देयर इज अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन स्टडिंग फॉर 12 आवर्स अ डे एंड 16 आवर्स अ डे। 12 आवर्स अ डे इज स्टिल डूएबल, वेरी मच डूएबल। आप 7-8 घंटे सो गए, 12 घंटे पढ़ लिए, तो 5 घंटे आपके पास फिर भी बच गए। ठीक है, 16 घंटे पढ़ने में मतलब यमराज दिख जाएगा आपको, 3 दिन पढ़ लोगे तो। ठीक है, सो एनीवे, सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू बी थॉरो विद द सिलेबस। इफ यू आर नॉट थॉरो विद द सिलेबस, ठीक है, गुड फॉर देम इफ दे स्टडीड, वेरी वेल डन, आई एम नॉट डिनाइंग इट, देर आर सम पीपल हु कैन डू इट। मेरे जैसे मियर मॉर्टल्स के बस की बात नहीं है। ठीक है, मैं बहुत कुछ सारे काम कर सकता हूँ, मैं कुछ इंटरेस्टिंग काम कर सकता हूँ, मैं अगर कुछ बहुत अच्छा लग रहा है तो कर भी सकता हूँ, बट 16 घंटे मेरे बस की बात नहीं है। ठीक है, मैं मेरे लिए बता रहा हूँ, आप लोग बहुत बड़े जीनियसेस हो, आप लोग पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है। मैं मेरे जैसे जो मियर मॉर्टल्स हैं उनको पढ़ाने के लिए बोल रहा हूँ। ठीक है, सो टू अंडरस्टैंड द यूपीएससी सीएससी एग्जाम पैटर्न, यू हैव टू बी थॉरो विद द सिलेबस। नाउ सिलेबस कैन बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, वन इज द प्रिलिमिनरी सिलेबस एंड अदर इज द मेन सिलेबस। ऑलराइट, सो डू एब्सोल्यूट हैव अ डिटेल्ड रीडिंग ऑफ ईच एंड एवरी टॉपिक। इज इट एब्सोल्यूटली क्लियर? सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ऑलवेज हैव अ कॉपी ऑफ सिलेबस बाय योर साइड। इज इट एब्सोल्यूटली क्लियर? अपने फोन में उसके स्क्रीनशॉट लेके रख लेना सिलेबस के, बहुत काम आते हैं। ठीक है, जब भी फंसो, कहीं पे भी फंसो, कहीं पे भी बोर हो रहे हो, वॉशरूम में हो, मेट्रो में हो, उसको निकाल के सिलेबस पढ़ लेना। ठीक है, एंड यू विल गेट एन आइडिया अबाउट वॉट टू रीड एंड वॉट टू लीव आउट। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज मोस्ट ऑफ योर लाइफ विल रिवॉल्व अराउंड कि ये हिंदू का आर्टिकल पढ़े ना पढ़े, राइट, ये योजना का आर्टिकल पढ़े ना पढ़े, राइट। सो मोस्ट ऑफ योर लाइफ विल रिवॉल्व अराउंड दिस कि ये हिंदू का आर्टिकल पढ़े ना पढ़े, ये योजना का आर्टिकल पढ़े ना पढ़े, बस इसी में परेशान रहोगे जिंदगी भर। ठीक है, ये पीआईबी का आर्टिकल पढ़े, ये एनसीईआरटी का टॉपिक पढ़े। सो हाउ डू यू डिसाइडेड? यू डिसाइडेड बेस्ड ऑन द सिलेबस ऑफ द एग्जाम। नाउ मेनी पीपल से सिलेबस इज नॉट वेल डिफाइंड, आंसर इज नो, सिलेबस इज प्रिटी वेल डिफाइंड, राइट, इज इट क्लियर? सिलेबस इज प्रिटी वेल डिफाइंड, बट एंड इफ यू वॉन्ट टू हैव लाइक सिलेबस टॉपिक वाइज कोर्स, सो यू कैन एनरोल इन एन अकेडमी प्लस, वे आर लाइक 80+ एजुकेटर्स आर टीचिंग यू एवरी थिंग फ्रॉम प्रिलिम्स, मेन्स, इंटरव्यू, एवरी थिंग इज टॉट टू यू हेयर। टेस्ट सीरीज इज ऑल्सो देयर एंड आई विल ऑल्सो भी टीचिंग यू, आई एम बिन टीचिंग साइंस एंड टेक कोर्स, 500 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कोर्स। सो डोंट फॉरगेट टू यूज माई नेम एज अ कोड, रोमन सैनी, राइट, सो यू कैन सिंपली यूज माई नेम एज अ कोड, रोमन सैनी, एंड यू विल गेट एन इंस्टेंटेनियस 10% ऑफ, राइट, एंड इट इज एप्लीकेबल फॉर 2 ईयर्स ऑल्सो। So if you are preparing for 2021 plus, then you should go for 2 years. All right. So let us move. So is it absolutely clear? The number one thing is you have to go through the complete syllabus. This is very, very important. If you don't go about it and take screenshots of syllabus, जो notification आता है ना UPSC का, उसके screenshot लेके रख लो अपने पास. Okay. Now second thing which you have to do is previous year question paper. So कितना करना है आपको? मेंस विल बी इनफ फ्रॉम 2013 टू 2019। ऑलराइट, सो 7 इयर्स मेंस क्वेश्चन पेपर इज मोर देन इनफ। ठीक है, एंड प्रीलिम्स में इफ यू हैव टू डू, देन यू कैन डू 9 इयर्स प्रीलिम्स क्वेश्चन पेपर फ्रॉम 11 टू 19। डोंट गो बियॉन्ड दिस, इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? आपको ये बोल रहे हैं कहाँ से करें, तो इंटरनेट पे आपको सब मिल जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा ढूंढोगे तो मिल जाएगा। ठीक है, ढूंढने पर भगवान भी मिल जाते हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है। All right, so 2013 to 2019,
for mains question paper and 2011 to 2019 for the prelims question paper. ठीक है, ये सिंपल सा फंडा है, इतना भी याद रख लोगे तो इट इज मोर देन सफिशियंट फॉर यू. ऑलराइट, सो टू नो अबाउट द पैटर्न ट्रेंड नेचर ऑफ क्वेश्चंस आस्क्ड इन द एग्जाम वन मस्ट गो थ्रू द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स. इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? सो यू हैव टू गो थ्रू द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स एंड इट विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंट एरियाज इन अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट. ठीक है, सो इट विल डेफिनेटली हेल्प यू टू अंडरस्टैंड इम्पॉर्टेंट एरियाज इन अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट. दिस इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो टू नो द पैटर्न ट्रेंड नेचर ऑफ क्वेश्चन आज इन एग्जाम यू हैव टू गो थ्रू द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स बिकॉज वंस यू अंडरस्टैंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स ओनली देन यू विल बी एबल टू फिल्टर आउट आर्टिकल्स इन हिंदू योजना एनसीईआरटी बुक्स एक्सेट्रा, वरना सब काला अक्षर भैंस बराबर लगता है. ठीक है, एंड इफ यू आर ऑलरेडी प्रिपेयर्ड वेरी वेल देन यू कैन सॉल्व द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स एंड यू कैन सेल्फ असेस योर सेल्फ. ऑल राइट, सो दिस इज समथिंग विच यू कैन गो थ्रू. लाइक इफ यू आस्क अ ले पर्सन विच हिंदू आर्टिकल इज इम्पॉर्टेंट, कैन ही और शी टेल यू दैट दिस लुक्स इम्पॉर्टेंट फॉर यूपीएससी, दिस डज नॉट लुक इम्पॉर्टेंट फॉर यूपीएससी? सो आंसर इज इट इज इम्पॉसिबल. ऑल द आर्टिकल्स लुक वेरी इंपॉर्टेंट, बट एक बार अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स और सिलेबस को अच्छे से चाट लिया तो उसके बाद इट बिकम्स फेयरली इजी फॉर एनी वन टू टेल वॉट इज इम्पॉर्टेंट एंड वॉट इज नॉट. आई टेक सम डाउट्स नाउ. सर, यूपीएससी की जनरल रिपोर्ट प्रेसिडेंट को देती है, उसमें वो लिख देती है एटीट्यूड से कितने कैंडिडेट हैं, लिखते हैं इंजीनियर से कितने सेलेक्टेड हैं. यस, यू कैन गो थ्रू इट. सर, आई वांट टू नो हाउ आर यू सो एनर्जेटिक एंड डिटरमाइंड ऑलवेज, योगा और कॉफी? यू डू वट यू वॉन्ट टू डू, अदरवाइज नथिंग विल वर्क इन योर लाइफ. एनर्जी इज नॉट इनहेरेंट, इट डिपेंड्स ऑन वट यू वॉन्ट टू डू. इफ यू वॉन्ट टू डू वट यू आर डूइंग देन यू विल बी एनर्जेटिक. गिव अस वन मंत्रा टू डू एक्सीलेंस. क्यों, ये ऐसे थोड़ी होता है, एक बार खाना खा लोगे क्या जिंदगी में? ऐसे थोड़ी होता है. लेट से इफ आई से एक बार खाना खा लो बस लाइफ में. सर, एक बार ऐसी कोई चीज बता दो उसके बाद खाना नहीं खाएंगे, इज एन एब्सोल्युटली यूजलेस स्टेटमेंट. जस्ट रिमेंबर दिस, इफ यू रियली वॉन्ट वन मंत्र इन लाइफ, आस्क योर सेल्फ वॉट आर यू लर्निंग एवरी डे. ओके, सो दिस इज द ओनली मंत्र दैट वर्क्स. ऑल राइट, सो दिस इज द नंबर वन थिंग, कीप लर्निंग. इफ यू डोंट लर्न देन एनीथिंग एवरीथिंग एल्स विल गो टू क्रैप. ऑल राइट, आई एम प्रिपेयरिंग फॉर एस एस सी जी एल 2020, आई फॉरगॉट हाउ टू स्टडी. लाइक कॉलेज में तो पेपर के दिन पहले पढ़ते थे. मैक्सिमम कितना टाइम लगना पढ़ना चाहिए रूटीन बनने के लिए? रूटीन बनने के लिए तो 5 घंटे लगते हैं. आप लगातार 5 घंटे पढ़ लो, बन गया रूटीन, राइट? बस अगले दिन उस रूटीन को फॉलो कर लेना. 5-6 घंटे आज पढ़ लो, 5-6 घंटे बन गया कल से रूटीन, राइट? एवरी थिंग विच मोस्ट ऑफ द पीपल डू 2 to 3 months, इट कैन एक्चुअली बी डन इन 2-3 minutes ऑल्सो. डू यू अंडरस्टैंड? मोस्ट ऑफ द पीपल विल कीप ऑन डिलेइंग द डिसीजन कि ये कपड़े लेना है कि ये लेना है, ये जूते खरीदने की नहीं, ये फ्लाइट बुक करनी है कि नहीं, राइट? सो दैट एक्चुअली यू कैन डू इट इन 2 to 3 minutes. राइट, मोस्ट ऑफ द स्टफ, ये लेना है कि नहीं, ये करना है कि नहीं, सिर्फ 2 से 3 मिनट में सारे काम हो जाते हैं. ठीक है, आई हैव एक्चुअली ट्राइड इट माई सेल्फ. ओके, सो इज शोध गंगा हेल्पफुल फॉर यूपीएससी मास्टर जी? पहली बार किसी ने मास्टर जी बोला है. आई डोंट नो सर, आई हैव नो क्लू. सो ओके, इफ स्टार्टेड द प्रिपरेशन कैन वी क्रैक द एग्जाम इन 2020? ये कितने लोगों का क्वेश्चन है? इफ आई स्टार्टेड द प्रिपरेशन फ्रॉम दिस मंथ कैन वी क्रैक द एग्जाम इन 2020 अटेम्प्ट? इफ यू हैव दिस क्वेश्चन गिव अ थम्स अप वेरी फास्ट. इफ यू हैव दिस क्वेश्चन गिव अ थम्स अप वेरी फास्ट. सारे ही निकम्मे हो. अभी चालू करिए सबने, अभी अगले महीने ही प्रिपरेशन चालू करिए. हाँ, सो ऐसा क्यों करते हो? क्या अभी आप किसी मार्स प्लैनेट से आए हो कि एकदम से, और यूपीएससी के बारे में पता ही नहीं था? मेरे को ही बोलते बोलते मैं थक गया यार 5 साल से. तो मैं यूट्यूब पे और अनअकैडमी में बोल बोल के थक गया कि यूपीएससी का ये एग्ज़ाम होता है, ये है. अभी आप सेम लोग फिर से नेक्स्ट मंथ में आओगे और बोलोगे कि सर इस मंथ से चालू करेंगे तो काम चल जाएगा क्या, राइट? अगले महीने फिर यही बोलोगे आप कि भाई सर इस मंथ से चालू करेंगे. तो लग रहा है सेम लोग हैं जो पिछले 4 महीने से सेम क्वेश्चन पूछ रहे हैं. राइट, सो कैन वी हैव सिलेबस इन पीडीएफ? हाँ, आप जाओ ऑनलाइन, मिल जाएगा आपको. यूपीएससी सिलेबस लिख दो, उसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लो. आप बोलोगे कि सर google.com का लिंक दे दो आप, बस तो वही कमी बची थी. सर गूगल कहाँ करते हैं वो बता दो एक बार. तो थोड़ा सीख लो, थोड़ा अपनी जो काया दी है भगवान ने उसका यूज़ कर लो. You can theoretically if you have some basic understanding, otherwise if you don't have any understanding
then it is virtually impossible to crack in 7 months, right? 7 months are left. I don't think you will be able to do it. Okay. Vinay Kumar is saying, sir, since June on plus completed your 500 topics course. Thank you. Thank you very much. I hope you liked it. Okay. Is an Academy Plus course enough for prelims and mains? Yes, they are more than sufficient, sir. They are really more than sufficient. New spectrum ka post independence kaise padhe? Okay, I'll deal with it. Can I work in clear and first attempt? Very difficult. So next week I will take a strategy for working professional slash, let's say, homemakers slash recently married couples who don't have much time. Samajh rahe ho? So college students, final year wale. तो इन सब पे स्ट्रैटेजी लेंगे नेक्स्ट थर्सडे को 24 तारीख को एट 11:30 PM, ठीक है? सब आ जाना, सबको बता देना 10:30 PM, ऑलरेडी उसका लिंक पब्लिक है, उसको आप क्लिक करके आ जाओ, ठीक है? सो आई एम प्रिपेयरिंग फॉर SSC एंड रिक्वेस्टिंग एन अकेडमी सपोर्टिव लिंक, ठीक है? ओके, वी विल डिस्कस दिस. हाउ मेनी इयर्स आर सफिशिएंट टू क्रैक दिस सिंपलेस्ट एग्जाम? ये एग्जाम अगर सिंपलेस्ट है तो मतलब फिर तो मैं सुसाइड कर लूंगा यहाँ पे बैठ के. मतलब आई हैव नॉट सीन मोर डिफिकल्ट एग्जाम्स देन दिस एग्जाम, ऑलराइट? एंड आई हैव गिवन लॉट ऑफ एग्जाम्स इन माय लाइफ, ठीक है? इट इज अ, चलो दो एक बार, आप एक दो अटेम्प्ट दो, 3 साल बाद क्वेश्चन पूछूंगा आपसे, तब आपको पता चलेगा, ऑलराइट? बट या एटलीस्ट एज आई टोल्ड यू, यू शुड मेक अ पंचवर्षीय योजना एटलीस्ट, ऑलराइट? ट्राई टू क्रैक इट इन फर्स्ट अटेम्प्ट, इज इट क्लियर? I really want you to crack it in first attempt. Is on are? I really want you to crack it in first attempt. But at least 3 to 5 years is something which is you should be ready to devote. Yes, my current affairs MCQs have been stopped. How to make notes and read Lakshmikant? Just like you read anything else, you can read Lakshmikant also. You can go through my content. I have made some videos on Lakshmikant. Okay, and there are other great educators on Unacademy who have also covered basically how to cover Lakshmikant. Okay, so ye sab kuch covered hai already. Aap unke notes dekh sakte ho, so you can get it. How much time is needed to crack this simplest exam? Okay, so please take one class for working professional too. So next Thursday, 10:30 PM, working professional. Why didn't you opt medical sciences or optional for the mains? Okay, so fake news hai, aap samajh rahe ho? So this is called as fake news, alright? So पहली बात तो मैंने मेडिकल साइंस ऑप्शनल के साथ ही एग्जाम दिया है, ऑलराइट? सो दिस इज लाइक अ डबल डबल वैमी, समझ रहे हो? तो पहले तो आपको ये नहीं पता कि आप, मैंने मेडिकल साइंस लिया था, फिर तो दूसरा क्वेश्चन ये और पूछ रहे हो कि वो क्यों नहीं लिया था आपने, ठीक है? सो दिस इज अ लाइफ इज वेरी फेक न्यूज. सो दिस इज लाइक बैड टीचर्स नोट, जो घटिया टीचर होते हैं ना, उनके नोट्स होते हैं, ऑलराइट? मैं पहले दिन गया था एक क्लास में, उस दिन मेरे को बोला द हिंदू पढ़ना है, ऑलराइट? इंडियन एक्सप्रेस पढ़ना है, ऑलराइट? फिर हिंदुस्तान टाइम्स के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पढ़ने हैं, ऑलराइट? फिर इकोनॉमिक टाइम्स लगवा लो, ये सब कुछ पढ़ोगे तब जाके कुछ चांस बनेगा तुम जैसे लोगों का, तुम जैसे तुच्छ लोगों का एग्जाम क्रैक करने का, तब जाके कुछ चांस बनेगा. बोला अच्छा यार. फिर अगले दिन बैठ के मैथ्स पढ़ी, मैथ्स करी इसकी, इसमें लग रहे हैं 2 से 3 घंटे, इसमें लग रहे हैं 2 से 3 घंटे, इसे तो कभी ख़त्म ही नहीं होगा, इनफाइनाइट. और ये तो बेकार है, इसको पढ़ के करूँगा क्या? बोला 4 से 6 घंटे. बोला सर एम्स हमारा 9 से 5 तो मैं बिजी रहता हूँ कॉलेज में, 1 घंटा लंच मिलता है, उसके अलावा 8 घंटे सोऊंगा, बचे 8 घंटे. तो अगर मैं 6-8 घंटे अखबार ही पढ़ता रहूँगा तो एग्ज़ाम कैसे क्रैक होगा? यानी वाई डू यू स्पीक लाइक दिस, तुम्हें कुछ पता नहीं है, तुम कहाँ हो, गधे हो, तुम फलाना हो. अच्छा, मैं बोला सर आपने कभी पढ़े हैं 4 पेपर एक दिन में? तो शक्ल देखने लायक थी उस बंदे की. मतलब आई विल नेवर रिकमेंड यू एनीथिंग विच आई हैव नेवर डन इट, इज इट क्लियर? I don't recommend anything which I don't do personally. मैं आपको ये नहीं बोलूँगा कि भाई मतलब वेट भी लूज़ हो जाएगा, UPSC भी क्रैक हो जाएगा, आपकी शादी भी हो जाएगी, आपकी सिगरेट भी छूट जाएगी, आप फाइनेंशियली रिच भी हो जाओगे, आपका MBA भी हो जाएगा, आपका SSC भी क्रैक हो जाएगा. ये सब नहीं होता है लाइफ में, ठीक है? आपका UPSC ही क्रैक होगा, और वो क्रैक नहीं होगा तो माइंड क्रैक हो जाएगा वरना, ठीक है? सो जस्ट फोकस ऑन दिस, ऑलराइट? सो लेट अस गेट स्टार्टेड. So current affairs and newspaper, select any one newspaper. I would select the Hindu, read it regularly. Regularly means try to read it daily and at least weekly. Is it clear? So I also recommend weekly reading if you are not able to do daily reading. All right? So let us say, कभी कहीं छुट्टी पे चले गए, दिवाली वेकेशन पे चले गए,
और या कोई डेंगू हो गया, मलेरिया हो गया, बट डोंट डिले इट बाय 1 वीक. इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? सी, यू आर आस्किंग इज इट पॉसिबल टू कवर करंट अफेयर्स यूजिंग अन अकेडमी प्लस ऑनलाइन सोर्सेज? यस, इट इज 100% पॉसिबल. यू डोंट नीड टू रीड एनी बुक. इज इट क्लियर? सो न्यूज़पेपर रीडिंग इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इज द मेन सोर्स ऑफ करंट अफेयर्स. बट लेट अस से देर आर एजुकेटर्स हु आर टेकिंग कोर्सेज ऑन अन अकेडमी प्लस, लाइक दीपांशु, सौरभ, जतिन एंड सो मेनी अदर्स हु आर टेकिंग दीज कोर्सेज. सो इफ यू जस्ट गो थ्रू देयर कोर्सेज, यू विल रियलाइज दैट दे हैव कवर्ड लॉट ऑफ करंट अफेयर्स. समझ लो, दे हैव कवर्ड ह्यूज अमाउंट ऑफ करंट अफेयर्स एंड यू डोंट रियली नीड टू डू एनी थिंग बियॉन्ड दैट. ठीक है, सो इफ यू कैन जस्ट फिनिश दैट ऑफ, दैट इज ऑल्सो एब्सोल्यूटली परफेक्टली एक्सेप्टेबल. And how do you filter out the articles? The only way you can actually filter out the articles is if you know the syllabus by heart and previous year question paper by lungs. आज तक मेरे को इसका मतलब समझ में नहीं आया, memorize by heart का क्या मतलब है. Heart तो एक, फिर lungs भी बोलो यार, you should know it by lungs also, you should know it by spleen. ठीक है, anyway बेकार घटिया English है, but you should know the syllabus by heart. And you should know all the previous year question papers by thymus gland. All right. So then you will absolutely know what to read in newspaper. Otherwise, you will basically go all over the place. All right. So never make any mistake like this. Okay. So ऐसा कभी भी कोई ऐसी गलती मत करना where you are basically messing up really really badly. Okay. आप समझ रहे हो, डोंट एवर रीड टू न्यूज़पेपर्स कंप्लीटली एवरी डे. लेट अस से यू रीड द हिंदू एज अ प्राइमरी न्यूज़पेपर, सम आर्टिकल्स हेयर एंड देयर इज एब्सोल्युटली फाइन, आई डोंट डिनाई इट, आई एम नॉट अगेंस्ट इट ऑल्सो, बट कीप वन थिंग एज अ प्राइमरी बेसिस. ठीक है, तो कीप वन न्यूज़पेपर एज प्राइमरी. तो अभी तक समझ में आ गया, मैं जल्दी से रिविजन करके बता देता हूँ आपको हमने क्या क्या डिस्कस किया है. सबसे पहले तो हमने डिस्कस किया था कि हैव अ एम वेर यू हैव टू राइट टू बी एन आई एस ऑफिसर, आई पी एस ऑफिसर, आई एफ एस ऑफिसर बाई 2023, 2022, 2021, वट एवर. वाई डू यू डू दिस? टू सर्व द नेशन, टू प्रूव माई सेल्फ, और पेरेंट्स, वाइफ, हस्बैंड, टू इम्प्रूव माई स्टैंडर्ड, वट एवर, टू इम्प्रूव द लाइफ ऑफ अदर पीपल, वट एवर माइट बी द केस. सेकेंड पॉइंट इज यू हैव टू गिव 3 to 5 years ऑफ योर लाइफ. ऑल राइट, इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? सो ट्राई टू गिव एटलीस्ट 3 attempts बिफोर क्विटिंग. If you can, let us say your age is 31, obviously then you can only give one attempt. But the best result comes in 3rd and 4th attempt. ठीक है, मैं यहाँ पे आपको मक्खन लगाने के लिए नहीं आया हूँ कि पहले अटेम्प्ट में आप झंडे गाड़ दोगे. उसके होने की प्रोबेबिलिटी मात्र 9% है. ठीक है, ओनली 9% पीपल क्रैक इट इन देयर फर्स्ट अटेम्प्ट, 91% पीपल डू नॉट क्रैक इट इन द फर्स्ट अटेम्प्ट. इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? तो अगर पहले अटेम्प्ट में नहीं होता तो कोई इतना लोड लेने की जरूरत नहीं है लाइफ में. कई लोग जो खास करके मेरे जैसे लोग होते हैं जो पहले अटेम्प्ट में क्रैक कर देते हैं, वो बहुत बटर लगाते हैं. राइट, आपने उन टॉपर्स को बोलते हुए सुना होगा, जैसे मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक कर दिया, आई वॉज यंग. सो मैं यहाँ पे आपको मक्खन नहीं लगाऊंगा बैठ के कि मैंने कर दिया तो तुम क्यों नहीं कर सकते. ऐसे बोलते ना घटिया से मोटिवेशनल स्पीकर, अरे ऐसे नहीं होता. ठीक है, स्टैटिस्टिक्स पे जाओगे तो पता चलेगा सिर्फ 9% लोग क्रैक करते हैं. ठीक है, मैंने कर दिया, आपके क्रैक करने की प्रॉबिलिटी उस पर बिल्कुल भी चेंज नहीं होती है. इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? 91% विल नॉट क्रैक इट. ऑल राइट, सो डोंट गो बाय दिस इमोशंस कि भाई अब रोमन ने कर दिया, रोमन ने बोल दिया, बस हम भी करेंगे. इट इज सिंपली नॉट पॉसिबल. ऑल राइट, नाउ बुक्स आर नॉट सैक्रोसैंक, दिस इज द 3rd पॉइंट. इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? बुक्स आर नॉट सैक्रोसैंक. लॉट ऑफ पीपल आर स्टिल मैस्ड अप. वहां जाते हैं मुखर्जी नगर में और 256 बुक्स खरीद के ले आते हैं पहली बार. कितने लोगों के साथ हुआ है ये, मतलब उठाई नहीं जा रही, रिक्शा करना पड़ रहा है बुक्स को रखने के लिए, इतनी सारी बुक्स हो गई, बैग में नहीं आ रही बुक्स. ऑल राइट, पापा गए थे और सारी बुक्स खरीदवा दी, और ये भी ले लो, और ये भी ले लो, और ये भी ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो, ये भी ले लो, और उसमें से 90% बुक्स तो कभी खुलती नहीं है. जैसे आई थी वैसे ही 20% कम में बुक सेलर को बिक जाती हैं, और वो नहीं खरीदता तो वो रद्दी के भाव बिक जाती हैं. राइट, या फिर होलिका दहन में जल जाती हैं. राइट, हुआ होगा ना बहुत बार, वो इतनी बुक्स खरीदी हैं आपने, कसम खा के बताना 90% ऑफ द टाइम आप उसमें 5 पेज भी नहीं पढ़ते ना. जितनी भी लाइफ में इतनी सारी बुक्स खरीदी हैं, 90% ऑफ द टाइम उसके 5 पेज भी नहीं पढ़ते लोग. राइट, बस खरीद लेते हैं फील गुड फैक्टर के लिए. सो प्लीज रिमेंबर दैट, डोंट बाय इवन अ सिंगल बुक एट ऑल. ओके, राइट नाउ लाइक एनसीईआरटीज, लक्ष्मीकांत, दीज आर इंपॉर्टेंट बुक्स टू स्टडी, बट डोंट बाय देम एज ऑफ नाउ. अभी बिल्कुल खरीदने की जरूरत नहीं है. पहले उनके ऑनलाइन वीडियोज वगैरह देखो, कुछ कोर्स वगैरह देखो, उसके बाद फिर ये खरीदने वरीदने की बाद में करेंगे. ओके, एंड इफ यू आर अ मेंबर ऑफ एन अकेडमी प्लस देन तो यू डोंट नीड टू डू एनीथिंग. ऑल राइट,
इवन इफ यू स्किप ऑल द बुक्स यू कैन स्टिल क्रैक द एग्जाम। मेरे टाइम से ही चालू हो गए थे 2013 में, कई आईएएस ऑफिसर थे मेरे बैचमेट दोज़ हू क्रैक्ड इट विदाउट दिस। सो इफ यू वांट टू एनरोल जस्ट यूज माय नेम एज अ कोड रोमन सैनी एंड यू गेट ऑल द एक्सेस एज यू कैन सी इट ऑल द टॉप एजुकेटर्स लाइव कोर्सेज इन इंग्लिश हिंदी एवरी डे देर आर 30 आवर्स ऑफ टीचर न्यू कोर्सेज आर पब्लिश्ड एवरी मंथ। सो जस्ट गो थ्रू इट ऑल राइट हियर ऑल्सो फॉर 2 ईयर्स कन्वर्जन यू कैन गो फॉर इट। संजीव वर्मा और रमेश सिंह अगर दोनों ही मत पढ़ो, मृणाल का कोर्स देखो इकोनॉमी में मस्त रहोगे। पॉइंट समझ रहे हो मेरा? डू यू अंडरस्टैंड व्हाट आई जस्ट सेड? लेट अस से आप साइंस एंड टेक में पूछो, मैं बोलूंगा कुछ मत पढ़ो ही मत, मेरा कोर्स देख लो 50 घंटे, उसके बाद आपको कोई भी बुक बेकार लगेगी। और जिसने भी वो कोर्स देखा होगा आपको ना एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत है, ना बुक पढ़ने की जरूरत है, ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करने की जरूरत है, ना प्रीलिम्स देखने की जरूरत है। सब पढ़ा दूंगा उस कोर्स में साइंस एंड टेक का, बस उसके बाद करंट अफेयर्स पढ़ने की जरूरत पड़ेगी क्योंकि मैं फ्यूचर प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। ठीक है? सो बिफोर रीडिंग एनी अदर बुक स्टिक टू एनसीईआरटी फर्स्ट ऑफ ऑल। रीडिंग का मतलब होता है समरी ऑल्सो इज फाइन, इज इट क्लियर? सो इफ यू डोंट वॉन्ट टू रीड यू कैन जस्ट रिवाइज द लेट्स से साइंस एंड टेक की आपको नहीं पढ़नी है तो यू कैन जस्ट गो थ्रू माई कॉन्टेंट ऑल्सो एंड इट इज एज गुड एज द एनसीईआरटी, रादर इट इज बेटर बिकॉज यू कैन फिनिश इट इन लेसर टाइम। ठीक है? तो आप उसको और कम समय में पढ़ सकते हो। सो एनसीईआरटीज आर मोस्ट रिलायबल, दे विल बिल्ड योर बेसिक्स ऑफ ऑल द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, दे आर रिटन इन अ वेरी कोहरेंट मैनर, इजी टू अंडरस्टैंड। सो डोंट मक बट अंडरस्टैंड एंड एनालाइज, इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? सो बिफोर रीडिंग एनी अदर बुक स्टिक टू एनसीईआरटीज, दे आर वेरी रिलायबल, दे विल बिल्ड योर बेसिक्स ऑफ ऑल द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स एंड दीज आर रिटन इन अ वेरी वेरी कोहरेंट मैनर, दे आर वेरी इजी टू अंडरस्टैंड। अगेन आई एम सेइंग बुक रीडिंग का मतलब नहीं होता बुक रीडिंग है, इज इट क्लियर? सो मेरे हंसने से आपको क्या होगा, मैं समझ नहीं पा रहा। मतलब थोड़ा पढ़ लो यार, लाइफ में पढ़ने पे फोकस करो। ठीक है? सो रीडिंग द बुक्स, लेट्स से इफ आई से लक्ष्मीकांत इज अ वेरी इंपॉर्टेंट बुक, सो यू कैन गो थ्रू द पॉलिटी कोर्स बाय प्लस एजुकेटर ऑल्सो, सो इट डिपेंड्स ऑन दैट। ओके? सो वर्किंग प्रोफेशनल मेंस डन व्हाट नेक्स्ट, लैकिंग मोटिवेशन लव यू आइदर वे। तो इतने सारे कीवर्ड्स और फ्रेजेस डाल दिए सर आपने, बिल्कुल ऐसे ही मेंस का आंसर लिख के आना। ठीक है? ऐसे ही नोट्स होने चाहिए। वर्किंग प्रोफेशनल मेंस डन व्हाट नेक्स्ट, लैक ऑफ मोटिवेशन लव यू आइदर वे, मतलब पूरा पैराग्राफ लिखने के बजाय मतलब सब कुछ डाल दिया भाई ने। बट दिस इज अ वेरी गुड एग्जाम्पल ऑफ हाउ टू राइट कीवर्ड्स एंड फ्रेजेस। ऑल राइट? सो ही ड्रू माई अटेंशन बिकॉज ही यूज माई फिलोसफी, रोट 5 कीवर्ड्स। या यतीश थैंक यू, आई होप इट इज हेल्पिंग यू, यू लर्न इट फ्रॉम मी बट आई होप इट इज हेल्पिंग यू। राइट? सो जस्ट लाइक आई नोटिस्ड हिज मैसेज अमंग थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ मैसेज, डू यू रियलाइज वॉट जस्ट हैपन? जस्ट राइट यस इफ यू रियलाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ कीवर्ड्स एंड फ्रेजेस इन योर नोट्स। जस्ट राइट वाई रादर देन राइटिंग एनीथिंग, जस्ट राइट वाई वेरी वेरी फास्ट। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अंडरस्टैंड दिस, दीज आर रियल लाइफ एग्जाम्पल्स। आई हैव बीन गेटिंग सो मेनी मैसेजेस, थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ मैसेज, यस दीक्षा यू कैन प्रिपेयर फॉर मेडिकल एंड एक्सेट्रा। जस्ट रिमेंबर दैट की वर्ड्स एंड फ्रेजेज इज समथिंग विच यू हैव टू गो थ्रू एंड विच यू हैव टू रिमेंबर एंड दे विल डेफिनेटली हेल्प यू इन लाइफ। राइट? कैन बिगिनर क्रैक यूपीएससी इन 7 मंथ्स? अगले महीने पूछोगे 6 मंथ्स, और बोलोगे 5 मंथ्स, और बोलोगे 4 मंथ्स, और बोलोगे 3 डेज। सो एनी थिंग लेस देन 9 मंथ्स इज द लेस टाइम बिकॉज आई से 12 to 18 months। राइट? इज इट क्लियर? आई ऑलवेज से 12 to 18 months। जो भी मेरे से पढ़ रहा है, कितने टाइम से पढ़ रहा हूँ, मैं हमेशा एक ही चीज़ बोलता हूँ, 12 से 18 महीने लगते हैं और 3 से 5 अटेम्प्ट भी लग सकते हैं। ठीक है? वेल इफ यू रीड एनसीईआरटी और वेल यू रीड एनी बुक और समरी कोर्स और न्यूज पेपर, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक कंसाइज नोट्स ऑफ इट बिफोर द एग्जाम अपियर्स, इज इट एब्सोल्युटली क्लियर? यू शुड नॉट स्टार्ट मेकिंग नोट्स इन द फर्स्ट रीडिंग, इट इज बिफोर द एग्जाम। इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू डोंट ओवर एम्फसाइज ऑन नोट मेकिंग। कई बार लोग क्या जिंदगी में नोट्स ही बनाते रहते हैं। राइट? पीपल वेट फॉर परफेक्ट एक्सरसाइज सेशन, परफेक्ट फूड, परफेक्ट कुछ होता नहीं है। ठीक है? परफेक्ट स्टडी सेशन कभी नहीं होगा आपकी लाइफ में। आप समझ रहे हो कि जब आप सुबह उठे 6 बजे, आपने 6 घंटे पढ़ाई करी, फिर 12 बजे लंच किया 5 मिनट के लिए, फिर 12:05 से 6:05 फिर पढ़ाई करी, फिर 6:05 से 6:10 ब्रेक लिया, फिर 6:10 से 12:10 फिर पढ़ाई करी, फिर 5:05 घंटे 50 मिनट्स हो गए, और जितना भी आपने 18 घंटे में पढ़ाई करी वो सब याद हो गया। ऐसे नहीं होता, दिस इज नॉट रियलिटी। ऑल राइट? पीपल स्टार्ट कर्सिंग देमसेल्फ, ओ माई गॉड मैं अच्छे से नहीं पढ़ रहा, गिल्ट में चले जाते हैं। राइट? कि आज तो मैं सिर्फ 6 घंटे ही पढ़ा, रोमन ने तो बोला था 8 से 10 घंटे पढ़ना है।
यू डोंट हैव टू थिंक अबाउट दैट इन दैट वे। रोमन ने तो बोला था नोट्स बनाने, मैंने तो नोट्स ही नहीं बनाए, मैंने नोट्स ही नहीं बनाए, अब दुनिया खत्म हो जाएगी, दुनिया खत्म हो जाएगी तो मैं क्या करूंगा, ओ माई गॉड, इससे अच्छा तो फिर चल मारते हैं लाइफ में, ठीक है, वो अलग डायरेक्शन में चला जाता है थॉट प्रोसेस, ऑलराइट। सो इट इज ओके नॉट टू मेक नोट्स ऑल्सो, ओके, नथिंग इज सैक्रोसेंक्ट, डू यू रिमेंबर द फर्स्ट लाइन? प्लीज रिमेंबर दैट नथिंग इज सैक्रोसेंक्ट, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, बुक्स आर नॉट सैक्रोसेंक्ट, ओके, मेकिंग नोट्स इज नॉट सैक्रोसेंक्ट, दे आर ऑल हेल्पफुल थिंग्स, बट द ओनली थिंग विच इज सैक्रोसेंक्ट इज गिविंग 8 to 10 hours एवरी डे, ठीक है। इट इज वर्चुअली इम्पॉसिबल टू क्रैक दिस एग्जाम इफ यू गिव लेस देन दैट, ठीक है, वो मैं आपको बता सकता हूँ। अगर कोई भी टॉपर या कोई भी आपको बोल रहा है, गोली देने की कोशिश कर रहा है कि 3 घंटे पढ़ के क्रैक हो जाएगा, 4 घंटे पढ़ के क्रैक हो जाएगा, वो नहीं हो पाएगा, ठीक है, बहुत लक हो गया आपका तो अलग बात है, वरना नहीं होगा। सो नोट्स शुड बी मेड इन सच अ वे दैट इट्स ईजी टू रिवाइज लेटर, इट शुड बी टू द पॉइंट, एंड वेदर यू डू इट इन हार्ड कॉपी और ऑनलाइन, इट हैज टू बी स्ट्रक्चर्ड वे, बट अगेन ऑनलाइन नोट्स इज मच बेटर, ई नोट्स आर मच मच बेटर, 10,000 times मोर बेटर, ऑलराइट। नाउ ऑप्शनल इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, मतलब 2012 से सुन रहा हूँ कि ऑप्शनल हटाएंगे, ऑप्शनल हटाएंगे, 7 साल हो गए आज तक तो एक ही हटाया है, ठीक है, वो मेरे टाइम पे हटा दिया था 2013 में, अब 6 साल से कुछ नहीं हटाया, ठीक है। सो ऑप्शनल चूजिंग इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, सो यू कैन जस्ट ऑप्ट वॉट इज इम्पॉर्टेंट फॉर यू, बट ऑलवेज वेट फॉर नेक्स्ट ईयर नोटिफिकेशन, इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर 2021 देन डोंट स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर ऑप्शनल राइट नाउ, ठीक है, वेट फॉर द नोटिफिकेशन विच विल कम इन फेब्रवरी मंथ, सो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ऑप्शनल इज इनएविटेबल, इट इज फॉर 500 marks, सो चूज वाइजली एंड स्टिक टू इट, लॉट ऑफ पीपल कीप ऑन चेंजिंग देयर ऑप्शनल, दैट इज ऑल्सो नॉट वॉट आई सजेस्ट, दीज आर सम ऑफ द बुक्स विच यू कैन गो थ्रू इट, बट ऑल ऑफ देम आर एब्सोल्युटली रिप्लेसेबल, ठीक है, सो नन ऑफ देम इज लाइक सैक्रोसैंक्ट, इज इट क्लियर? सो नन ऑफ दीज बुक्स आर सैक्रोसैंक्ट बाई एनी स्ट्रेच ऑफ इमेजिनेशन, सो दीज आर सम ऑफ द अदर सोर्सेज, यू कैन जस्ट गो थ्रू दैम इफ यू वॉन्ट टू डू। सो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस इज फेयरली सिंपल, राइट वन आंसर पर डे, ऑलराइट, सो वन आंसर पर डे इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये मैंने 25,000 बार बता चुका हूँ मैं आपको, इफ यू डोंट राइट वन आंसर पर डे देन यू विल नॉट बी एबल टू राइट मोर आंसर्स, सो प्लीज प्लीज इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट, स्टार्ट राइटिंग वन आंसर अ डे, उतना ही लिख लो यार, यू डोंट हैव टू गो बियॉन्ड देन दैट, सो स्टार्ट विद वन आंसर पर डे and then take it forward from there, okay, so mains is very descriptive in nature, it's important to practice answer writing, don't start answer writing practice in the mains exam hall, ठीक है, कई लोग इतने आलसी होते हैं कि ऐसे पहली बार एग्जाम हॉल में जाके ही लिखते हैं, ठीक है, आप भी कई लोगों को जानते होंगे, शायद आप भी उनमें से एक हो जिन्हें ऐसे लिखा ही नहीं कभी लाइफ में, सीधे एग्जाम हॉल में जाके लिख रहे हैं, ठीक है, रोमन ने पढ़ाई दी और रोमन का ऐसे राइटिंग का कोर्स ले लिया, इट्स लाइक स्विमिंग, कि स्विमिंग करी नहीं मैंने, आपको बता दी सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बता दी, पहली बार स्विमिंग पूल में थोड़ी कूद जाओगे, यू विल ड्राउन, राइट, सो इनिशियली इट विल बी डिफिकल्ट, बट वंस यू स्टार्ट द प्रिपरेशन, वंस यू गेट टू नो द बेसिक्स, यू कैन इजीली मैनेज इट, ऑलराइट। आई हैव 3 ईयर्स व्हाट द स्ट्रैटेजी, ठीक है सर, कॉलेज वालों के लिए अलग से लेंगे एक बार, 2 ईयर्स का, 2 ईयर्स प्लस की स्ट्रैटेजी भी लेंगे अलग से, सो स्टार्ट राइटिंग समरीज ऑफ द आर्टिकल्स एडिटोरियल्स यू रीड इन दिस प्रोसेस, यू विल ऑल्सो डेवलप एन ओपिनियन, ठीक है, अपना खुद का पर्सनल ओपिनियन तो कुछ नहीं होता, बट एटलीस्ट यू विल हैव समथिंग इफ दे आस्क यू इन द एग्जाम हॉल व्हाट टू राइट, सो दैट इज समथिंग विच यू कैन गो फॉर, एंड प्लीज रिमेंबर देर इज नो सब्सटीट्यूट फॉर राइटिंग, राइट वन आंसर अ डे, आई एम अगेन एंड अगेन सेइंग, जस्ट राइट वन आंसर पर डे, इट इज मोर देन सफिशियंट, फोकस ऑन कम्युनिकेशन एंड प्रेजेंटेशन स्किल्स, ठीक है, so there is no substitute for writing at all and focus on communication, focus on presentation skills, so this is like really really important, no substitute for writing, focus on presentation, communication skills, so if you can just do that, that is more than sufficient, and make a timetable, keep your resources as minimal as possible, okay, read the same book, watch the same course thrice, revision is also very very important, and take care of your health, all right, lot of people don't take care of their health and this messes up. I'll take some questions now. So do we have to remember full syllabus word to word like preamble? If you can do it, it will be better. Do we need to memorize syllabus line by line? Yes, it will be better. How to make digital notes using digital pad, pen, tablet? Yes, that is how you make digital notes using digital pad, pen, tablet. You can use various softwares like OneNote, Evernote, etc. Quip, etc. UPSC में प्रीवियस ईयर की क्वेश्चन रिपीट होती हैं, यस समटाइम्स दे आर रिपीटेड बट नॉट मोस्ट ऑफ देम आर नॉट रिपीटेड, टेल अबाउट डायनेमिक पार्ट्स ऑल्सो वी विल डिस्कस, जस्ट वी डिस्कस करंट अफेयर्स लास्ट वीक,
Yes, it is still relevant. I'm going through GS 500 course. Should I read standard books? They are notes up to you. If you want to, it's up to you. सर क्या ऑडियो नोट्स बनाने से नोट्स लिखने का काम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं? डोंट डू दैट. ओके, इट विल टेक यू लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम टू रिवाइज ऑडियो नोट्स. ठीक है, सो डोंट डू दैट बिकॉज 2 आवर्स क्लास विल बी रिवाइज इन 2 आवर्स. इवन इफ यू प्ले एट 1.5x स्पीड, इट विल स्टिल टेक यू अ ह्यूज अमाउंट ऑफ टाइम. 80 मिनट्स लग जाएंगे. ठीक है, सो यतीश वी विल डिस्कस फॉर वर्किंग प्रोफेशनल इन नेक्स्ट क्लास एट 10:30 PM नेक्स्ट थर्सडे. हाउ टू स्टडी ज्योग्राफी, आई कांट डू द सब्जेक्ट वेल. I made some videos on how to prepare for geography strategy. Yes, it's still relevant. Sir, answer writing कैसे improve करें? By writing one answer a day. Don't you think the Hindus or anti-government how to form own opinion by writing that? So you pick and choose from that. Read some articles from the Indian Express and basically go from there. All right. So that is something which you can go. Sir, how much standard time needed to crack this simplest exam? 2020 के लिए अभी standard book पढ़ी कि नहीं? Yes, you can start reading NCERTs if you want to. The best thing for you, if you are preparing for 2020 and you don't have much motivation, just use my name Roman Saini as a code and enroll in Plus. You'll get 10% off and you'll also get 20% off. Everything which you need to know about an academy is present here. Do we memorize syllabus line by line? Yes. अपने ISJC job quits करने के guts कहाँ से आए? अंदर से ही आए थे. That simple. A lot of people quit it. I'm preparing for CGL, can't understand Hindi, there are not even a single course in English medium. Okay, Pramod, we'll just try to figure it out. So what can you do to improve the answer writing? One answer a day is more than sufficient. I might have to go into a very robotic mode now where I have to increase the speed of which compiler code for Grandiverse, compiler code on Hindi is better. Hindi is always better, but you can go for the plus courses as the case may be. Basically, syllabus change over the 3 year, my wife members, syllabus and change based day. It doesn't change that much. It is an absolutely false statement. It doesn't change at all. It changes once in 6 years. I would make digital notes. Yes, you can do it. काश रोमन सैनी का दोस्त होता तो क्लियर हो जाता. अगर मेरे भाई बेटे या चाचा के लड़के होते तो भी क्लियर नहीं होगा. इसमें कोई लेना देना नहीं है मेरा. ठीक है, खुद की मेहनत करो तो क्लियर हो जाएगा. जबिन जिंदा मस्ट फॉर मॉडर्न हिस्ट्री, नॉट एट ऑल. हाउ मच इज नेसेसरी वन शुड हैव कैरी बैकअप बिफोर एनीथिंग? अप टू यू. इफ इट डिपेंड्स ऑन योर रिस्क एपेटाइट. Some people don't have any backup, some people a lot of backup. After 5 mock, getting low marks and all, what to do? Give 50 mock tests and study more. So do we need to memorize syllabus line by line? Monthly compilation effective for current affairs? I don't know what is this. 1 month brief reading for NCERT is enough? Yes, it is enough. It's okay to have fallback plan. Yes, CSE exam ke liye main plus ka free trial. You can go for EMI. We are launching EMI options very soon. How will one get proper clarity about the exam? By going through syllabus and previous year question paper. I'm in first year of chemical engineering. Can I prepare for UPSC along with engineering? What should be an optional subject? So optional you have to decide, but yes, you can definitely prepare for UPSC, but don't flunk in the exam also. So tell about dynamic parts also. If a person gets 32 by 1st August 2021, does he have chance to attempt that year? Just go through the UPSC notification. Okay. So, an academy already started the prelims test series 4 months ago. We'll also were working on the main test series. Entirely depend on academy GS4. Do I need to read books? No, you don't need to. How much time will it take for previous year question paper reading? You can finish it on off in 1 day, but then keep revising every day. Interview ke liye English fluent honi chahiye kya? Not at all. If you have some basic understanding, that is more than sufficient. If I was an Academy Plus, will I need to read NCERT books? Depends on the educator. Like, so for example, if you watch my courses, then you definitely need not study any NCERT of science and tech, right? UPSC and MPSC mein kya difference hai? Bahut bada difference hai, matlab ek national level exam, state level. I'm preparing for Forest Service, how to score more marks and prelims. You will have to score more marks. There is no separate strategy as such. You just have to do better than others. There is nothing else. Yeah, we are preparing for our main test series. Sir, 11th class mein kaise prepare karein? The flow tod diya aapne pura. Abhi bas 6th 7th wale chalu hone wale hain bas thode time mein. But I was going at such a robotic speed, non-stop. All right. मैं क्या आंसर करूं इसका, मतलब क्यों प्रिपेयर करना है? अभी आप 11th क्लास में पढ़ते हो, 16 साल के होंगे, 17 साल के होंगे, यू हैव नो क्लू हाउ द वर्ल्ड वर्क. गिव योर 11th 12th एग्जाम
बहुत बड़े गधे लगते हैं मेरे को जो 11th क्लास से पढ़ने लग जाते हैं, उनका यूजुअली सिलेक्शन नहीं होता. सो डू सम जेनेरिक थिंग्स, मे बी यू डोंट वॉन्ट टू अपियर फॉर दिस एग्जाम एट ऑल, राइट? यू आर डूइंग इट जस्ट बिकॉज कहीं मूवी वूवी कोई देख ली होगी, मम्मी पापा ने कुछ बोल दिया होगा, राइट? यू हैव नो क्लू व्हाट द रियल वर्ल्ड लुक्स लाइक, ऑल राइट? व्हाट यू शुड स्कूल डू अनअकैडमी प्लस फिनिश सिलेबस. देर आर लॉट ऑफ बैचेज, यू कैन एनरोल इन दीज बैचेस. ओके, इज इट मैंडेटरी टू रीड मंथली मैगजीन्स? आई वुड रादर से यू डोंट हैव टू रीड एनीथिंग एट ऑल. ओके, सर एक लास्ट क्वेश्चन, 5-6 घंटे यहाँ प्लस में चला जाता है, रिविजन टाइम कैसे मैनेज करें? मैथ्स के लिए ही मैक्सिमम 4 घंटे लग जाते हैं. ये कौन सी मैथ्स पढ़ रहे हो आप 4 घंटे में? आई थिंक यू आर फॉर सम अदर थिंग. इफ यू आर यू डूइंग इट फॉर यूपीएससी देन डोंट डू दैट. सर प्लस में जूलॉजी ऑप्शनल के लिए एनसीईआरटी को कितना टाइम दूँ? आई हैव नो क्लू मैम जूलॉजी के लिए. राइट नाउ आई नॉट गेटिंग टाइम, अदरवाइज आई वुड हैव डन इट. सर इज इट नेसेसरी आई टेक दीज फ्री क्लासेस, राइट? सो इंस्टेड ऑफ फ्री कोर्सेज वी आर टेकिंग दीज फ्री क्लासेस, राइट? एवरी थर्सडे देर इज अ फ्री क्लास एट 10:30 PM, यू कैन जस्ट अटेंड इट. सर इज इट नेसेसरी टू मेक नोट्स ऑन एनसीईआरटीज? सो यस, इट इज वेरी मच असेंशियल. लेटर ऑन इट विल हेल्प यू. ज्योति नेगी इज आस्किंग अबाउट ईएमआई ऑप्शन, वी आर एडिंग इट वेरी वेरी सून. ओके, वी विल डू इट वेरी वेरी सून. What else is there? Not getting time to cover online newspaper. Can I rely only on online sources? Not suggest only on online sources. But agar bilkul nahi pad pa rahe ho, to that should be a good enough choice also. So live or self study ke saath manage nahi hoti. Please bataiye kaise karein dono ko manage. Self study shuru mein thodi kam karo, pehle zyada seekho. All right. पहले ज़्यादा सीखो फिर सेल्फ स्टडी करना आराम से बैठ के, ये सुनो पहले एक बार सीख लो अच्छे से, उसके बाद सेल्फ स्टडी करेंगे. तो प्लीज़ से हाउ टू प्रिपेयर फॉर सी सैट सर, प्लीज़ से हाउ टू प्रिपेयर फॉर सी सैट. ऑल राइट, एन सी आर टीज आर इनफ फॉर इकोनॉमिक्स? या क्यों नहीं, मतलब एन सी आर टी पढ़ गए अगर इकोनॉमिक्स सॉल्व हो जाएगी तो फिर यहाँ पे इतने मणाल की ज़रूरत ही है. एन सी आर टी पढ़ लो फिर. ऑब्वियसली नो, नन ऑफ द एन सी आर टी इज सफिशियंट फॉर एनी ऑफ द सब्जेक्ट, इज इट क्लियर? It is just necessary, but they are not sufficient. 8 hours preparation a day, including classes plus videos. Yes, you can just but watch very carefully. All right. Can somebody prepare alongside a full-time job? So we will discuss the strategy. So we will have this discussion on next Thursday at 10:30 PM. All right. तब हम इसको अच्छे से पढ़ेंगे. Is it good to wake up early in the morning? ये कैसा प्रश्न है? मतलब आपकी इच्छा है, मतलब उठो मत उठो मेरा क्या जाता है उसमें. सर 4 घंटे यहाँ प्लस पे चलाता है, 3 घंटे मैथ्स के रिवीजन का टाइम कैसे मैनेज करें? फिगर आउट करो सर, फिगर आउट करो. सो आई डोंट नो द क्वालिटी हेयर, सो आई हैव नो क्लू अबाउट दैट. हाउ टू प्रिपेयर फॉर सी सैट, अमित इज टेकिंग लॉट ऑफ सी सैट क्लासेस, यू कैन जस्ट एनरोल इन दिस कोर्स. बाय द वे, इफ यू आर प्लानिंग और थिंकिंग ऑफ गेटिंग एन अकेडमी प्लस विच इज़ लाइक योर वन स्टॉप सॉल्यूशन फॉर यूपीएससी प्रिपरेशन. So test series is already launched for 2022 also, like you can give the same test series basically. Okay, तो आप दे सकते हो उसमें, आपको इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है. So just use Romans any as a code and you will get 10% off. Okay, Rahul, if you want to you can appear in test series, it's a great way to prepare, right? So just use this code and we'll give you an instant 10% off. So yeah guys, I have taken most of your doubts. And next class 10:30 PM we will again meet, right? So did you like the class? Just reply with why if you like the class. Okay, great. So thank you everyone for coming and watching this class. I hope you enjoyed it and have an awesome day. Take care, best of luck. I hope you crack the exam next year.